Hi everyone, let's start with question number 7 of salary. It says R is employed with X Limited and he submits the following particulars of his salary income. 1, 2, 3 points diye gaye hain point number 9 tak and compute his salary for the assessment year 1920. Yahan par salary income nikalni hai aapko. So, sabse pehle hum list bana lenge ki hume kya kya mil raha hai. First point it says basic salary, DNS allowance aur baki aage perquisites hain. Ek ek point karke dekhte hain. Basic salary says 30,000 per month, that is fully taxable, you understand. DA is again fully taxable, 15,000 per month. Wahan par forming part of retirement benefits nahi likha, so we will not take that DA forms part of retirement benefits. Uske aage likha hua hai, a company owned accommodation is provided at Varanasi. Company owned accommodation is provided at Varanasi. अगर कंपनी का खुद का अपना घर है वो आपको प्रोवाइड करती है यू अंडरस्टैंड कि परक्यूजिट वैल्यू होती है पॉपुलेशन बेस्ड अगर पॉपुलेशन 10 लाख से कम है तो हम लेते हैं 7.5% ऑफ आरएफए सैलरी अगर पॉपुलेशन 10 लाख से ज़्यादा है बट अप टू 25 लाख तो वहाँ पर लेते हैं हम लोग 10% of RFA salary and here the population is ranging between 10 to 25, 16 lakh population hai, so you have to take the perquisite value as 10% of RFA salary. Iska working note please banaiyega. Aage likha hua hai free use of computer for his son studying in a school. Agar computer ya laptop diya jaye employee ko ya uske family members ko, though that is a exempt perquisite. But aage likha hai, the company purchased the computer on 1/6/2016 do 3 saal pehle ye purchase kiya tha and it was sold to R for 15,000 on 5/11/18 please dekhiyega yahan pe thoda sa tricky hai this point number 4 says pehle computer humne unko use karne ke liye provide kiya gaya tha unke ghar par but jab tak humne ye use karne ke liye diya hai that is an exempt perquisite but agar main baad mein company ne isko sell out kar diya hai aur wo bhi kuch concession mein isko sell out kara hai that concession becomes perquisite. ये concession निकालते कैसे हैं? सबसे पहले आपको computer की written down value निकालनी पड़ेगी और उसको compare करना पड़ेगा कि हम उसको कितने का बेच रहे हैं employee को. Computer की written down value कैसे आती है? Company ने ये purchase किया था 1/6/16 को. 1/6/16 से देखिए कि company ने इसको sell out कब कराया employee को. So that is on 5/11/18. यानी कि 1/6/16 से 5/11/18 आपको लेने होते हैं सिर्फ कंप्लीटेड ईयर्स सिर्फ कंप्लीटेड ईयर्स तो यहाँ पे कंप्लीटेड ईयर्स 2 साल आएंगे और इसके लिए डेप्रिसिएशन का रेट लगता है कंप्यूटर्स के लिए सैलरी में बेटा मैं सैलरी में बातें कर रहा हूँ पीजीबी में डेप्रिसिएशन का रेट नहीं कर रहे हैं हम लोग सैलरी का परक्यूजेट निकालने के लिए कंप्यूटर का रेट है 50% एंड दैट टू ऑन रिटन डाउन वैल्यू मेथड 50% तो आप 2 साल का इसकी डेप्रिशिएटेड वैल्यू निकाल लीजिएगा सो इट वाज परचेज फॉर 1 लाख 2 साल की निकालेंगे तो 50,000 मेरे ख्याल से 25,000 वैल्यू आएगी 25,000 की चीज़ आपको 15,000 की बेच दी गई है सो हेयर द एम्प्लॉई हैज़ अर्न 10,000 रुपीज़ उसकी 10,000 की इनकम मानी जाएगी दैट बिकम्स अ परक्यूजेट तो एक्चुअली पॉइंट नंबर 4 2 परक्यूजेट बोलता है फर्स्ट इज यूज़ ऑफ कंप्यूटर यूज़ ऑफ कंप्यूटर इज एग्जेम्प्ट But second is purchase of computer and that too at a concessional price. Jitna bhi concessional price hai, that becomes my perquisite value. Fifth, aap presentation check kar lijiyega is video ke baad apne answers mein. Fifth point hai, the company has given him a loan of 6 lakh on 1/6/18 for her daughter wedding and the entire loan is outstanding. SBI rate is 12%. SBI ka rate 12% hai aur company ne लोन दिया है एम्प्लॉई को किस रेट पर ये दिया गया नहीं है तो रिज्यूम करते हैं इंटरेस्ट फ्री लोन दिया गया है तो एम्प्लॉई यहाँ पर सेव कर रहा है इंटरेस्ट कितना जितना एसबीआई का रेट होता है माइनस करते हैं कंपनी कितना रिकवर कर रही है तो कंपनी इज रिकवरिंग जीरो तो 12% की सेविंग हो रही है कब लोन लिया था फ्रॉम जून ऑनवर्ड्स और पूरा का पूरा आउटस्टैंडिंग है आप इसको डायरेक्ट निकाल सकते हैं दैट इज़ फॉर 10 मंथ्स अप्रैल और मई का शुरू का नहीं है जून के बाद तो 10 महीने का आ जाएगा तो 6 लाख इंटू 12% फॉर 10 मंथ्स आप निकाल सकते हैं दैट बिकम्स योर परक्यूजेट वैल्यू अगर लोन लिया जाए लोन के बारे में आपको पता होगा अगर लोन लिया जाए पेटी लोन 20,000 रुपीज़ से ज़्यादा का नहीं है तो उसको एग्जेम्प्ट करते हैं और अगर स्पेसिफाइड डिजीज़ के लिए लिया जाए तो भी एग्जेम्प्ट होता है बट यहाँ पर ना तो ये पेटी लोन है ना कोई स्पेसिफाइड डिजीज़ के लिए इनफैक्ट ये तो वेडिंग के लिए है दैट बिकम्स अ टैक्सेबल परक्यूजेट
कैलकुलेशन चेक कर लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट है सिक्स पॉइंट, फ्री फूड इन ऑफिस फॉर 300 डेज, द वैल्यू पर मील इज 70, दैट इज ईजी, यू नो 50 रुपीज पर मील तक एग्जेम्प्ट होता है, इन एक्सेस ऑफ 50 टैक्सेबल हो जाएगा, 20 रुपीज पर मील इंटू 300 से मल्टीप्लाई कीजिएगा, दैट बिकम्स योर टैक्सेबल पर क्यूसेट। गिफ्ट के बारे में तो अब तक आप बहुत अच्छे से जान गए होंगे, 5000 से ऊपर का गिफ्ट है तो दैट बिकम्स फुली टैक्सेबल, 16000 पूरा का पूरा टैक्सेबल कर दीजिएगा। कुछ लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू है सर इसमें से 5000 माइनस करने के बाद टैक्सेबल करेंगे, तो भैया कर दीजिए, वो भी सही है, दोनों पॉइंट ऑफ व्यू आपके सही हैं, आंसर दोनों से थोड़ा अलग अलग आएगा। 16000 पूरा लेंगे तो ज़्यादा टैक्सेबल वैल्यू आएगी, माइनस 5000 भी कर सकते हैं, बट आई वुड रिकमेंड कि आप पूरा का पूरा टैक्सेबल कीजिएगा, इंस्टीट्यूट का भी फर्स्ट व्यू यही होता है। नेक्स्ट है एट्थ पॉइंट, द कंपनी हैज़ परचेज अ कार ऑन 5/4/14 फॉर ₹10 लाख, कंपनी ने गाड़ी परचेज करी थी 2014 में, काफ़ी साल पहले, 5 साल पहले लगभग, एंड इट वॉज सोल्ड टू आर 10,000 ऑन 2/4/18, कार इज नॉट बींग यूज बाय आर। यहाँ पर सिंपल परक्यूजिट है सिर्फ परचेज ऑफ कार का, और अगर ये कार मिस्टर आर ने सस्ती खरीदी है तो भी परक्यूजिट बना दीजिएगा। कार के लिए डेप्रिसिएशन का रेट आपको पता है 15%, नहीं PGBP नहीं कर रहे हैं, सैलरी के रेट्स अलग हैं, कार के लिए लेते हैं 20%, मैं दोबारा से बता देता हूँ, कंप्यूटर के लेते हैं 50% रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड WDV मेथड, कार के लिए लेते हैं 20% रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड, एंड अदर असेट्स के लिए लेते हैं 10% SLM मेथड। दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, 50% फॉर कंप्यूटर्स, 20% फॉर कार, दोनों के लिए WDV मेथड, और बाकी अदर असेट्स अगर हमने परचेज करे हैं वॉशिंग मशीन, अवन, ऐसी चीज़ें, AC वगैरह, इसके लिए लेते हैं 10% SLM मेथड। सो द एट्थ पॉइंट से इसकी गाड़ी परचेज की गई थी 2014 में, 2018 तक कंप्लीटेड ईयर्स निकालिएगा, कंप्लीटेड ईयर्स आपके कितने आते हैं, और उसको डिप्रिशिएशन लगाइएगा WDV मेथड से 20% करके, आप प्रेजेंटेशन में इसका आंसर देख लीजिएगा, और अगर ये सस्ती गाड़ी है तो इसकी परचेजिट वैल्यू बना दीजिएगा, कितना लेते हैं, WDV ऑफ द कार कितनी आई आज की तारीख में कंप्लीट ईयर ऑफ सर्विस लेकर, माइनस 2,10,000 माइनस कीजिएगा जितना अमाउंट रिकवर किया जा रहा है, द रिमेनिंग अमाउंट अगर सस्ती है तो दैट बिकम्स अ परक्यूसेट, बट अगर महंगी खरीदी तो कोई परक्यूसेट वैल्यू मत बनाइएगा। लास्ट पॉइंट सेज द कंपनी हैज़ परचेज्ड अ वीडियो कैमरा, बहुत सारे एसेट्स खरीदे गए हैं यहाँ पर, द कंपनी हैज़ परचेज अ वीडियो कैमरा फॉर ₹1,20,000 ऑन 1/6/15 विच आर हैज़ बीन यूजिंग फॉर हिज पर्सनल पर्पज, भैया यहाँ पर आप यूज़ भी कर रहे हो, एंड द कैमरा वॉज सोल्ड टू मिस्टर आर फॉर 50,000 ऑन 1/11/18। दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, थोड़ा सा ट्रिकी है, यहाँ पर पहले आप वीडियो कैमरा यूज़ कर रहे थे, कब तक, अक्टूबर तक, और नवंबर में आपने वो कैमरा कंपनी का खरीद लिया, पहले कंपनी का कैमरा यूज़ किया उसका परक्यूजेट, तो अक्टूबर तक उसका परक्यूजेट बनाइएगा। यूज़ करने का कितना होता है, 10% पर एनम ऑफ ओरिजिनल कॉस्ट, तो यहाँ पर अक्टूबर तक का, दैट मेक्स 7 मंथ्स का परक्यूजेट बनाइएगा, 1,20,000 ओरिजिनल कॉस्ट का 10% फॉर 7 मंथ्स, उसके बाद आपने ये खरीद लिया है, तो अगर खरीदा है तो इसकी रिटर्न डाउन वैल्यू निकालिएगा, रिटर्न डाउन वैल्यू का रेट क्या था अभी बताया था, अदर एसेट्स के लिए 10% पर एनम SLM मेथड, तो इसकी रिटर्न डाउन वैल्यू निकालिएगा, कंपेयर कीजिएगा कितने में खरीदा, और अगर सस्ते में खरीदा 50,000 में खरीदा है, और अगर सस्ते में खरीदा है तो दैट बिकम्स द डिफरेंस द इनकम, जितना फ़ायदा हुआ आपको जितना सस्ता खरीदा आपने, दैट बिकम्स योर परक्यूजेट वैल्यू। इस वीडियो के बाद इसकी प्रेजेंटेशन देखिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं ये, आपके कंसेप्ट्स बहुत ज़्यादा सॉलिड और स्ट्रांग हो जाएंगे, पर प्लीज़ इसको ओरली ना करें, करके देखें, पहले करके देखें, आधे होते हैं कोई बात नहीं बेटा, ऐसे ही आपको कॉन्फिडेंस आएगा, आधे भी होते हैं तो दैट इज़ ओके, नॉर्मल है बेटा, अब नॉर्मल नहीं है, नॉर्मल है, मैं भी जब आपकी एज का था या फिर जब मैं पढ़ रहा था तो मुझसे भी पूरे नहीं हो पाते थे, दैट इज़ नॉर्मल, दैट इज़ नॉर्मल, आधे भी होते हैं, पर प्लीज़ लिख कर देखिए। उसके बाद अगर कहीं पर आप अटकते हैं तो उसके बाद आप इसकी प्रेजेंटेशन वगैरह चेक करें, पर लास्ट में प्रेजेंटेशन ज़रूर चेक कर लीजिएगा, क्योंकि एक्चुअली आपको पता चलेगा कि आपकी प्रेजेंटेशन में और जैसी इंस्टीट्यूट प्रेजेंटेशन डिमांड करता है तो व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन देम, एंड दीज आर सो ईजी, आपको सिर्फ एक या दो क्वेश्चन ही करने हैं दिन में, आप आराम से नवंबर 19 के एग्जामिनेशन आराम से अच्छे से
और स्ट्रॉन्गली क्लियर करेंगे. थैंक यू सो मच.